तो गाइज मैं पहुंच चुका हूं सोडी आर्ट्स। तो सबसे पहले मैं आपको जो शॉप है उसको अंदर से दिखा देता हूं। मतलब उन्होंने काफ़ी अच्छा ये शॉप बना रखा है, एक बार आप भी ज़रा देखिए। तो गाइज़ अपने बाइक पे काम शुरू हो चुका है। इस टैंक पे मैं ब्लैक ग्लोसी पेपर लगवा रहा हूँ। इसमें दूसरा पेपर भी आता है फॉग वाला, मैंने वो नहीं लगाया क्योंकि बाइक जो है थोड़ी शाइन करती है, इसलिए मैं इस पर शाइनिंग वाला पेपर लगवाया। इसके बाद व्हील्स पे थोड़ा मतलब कि मैंने अलग कुछ सोचा है, आप उसको देखिएगा, मैं बताऊँगा नहीं। तो जब इस एक बार साउंड इसका